الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت حضرت علامہ فروغ احمد صاحب قبلہ طریقی نعرہ تکبیر خطیب و امام مرکزی جامع مسجد شیخان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرس حضور عظیم ملت مسجد شیخان باڑہ ہندراؤ دہلی آپ حضرات اگر کرسی چھوڑ کر آگے آ جائیں گے تو بہت بڑی مہربانی ہوگی ہم لوگ کتنی دور سے چل کے آپ کے دیار محبت میں آئے ہوئے ہیں آپ دس قدم چل کے آ جائیے گا تو آپ کا احسان ہوگا آ جائیے چچا لوگوں آ جائیے بھائیو نوجوانوں آ جائیے بالکل آگے آ جائیے ان علماء کے جتنے قریب بیٹھیں گے تو جنت میں بھی اتنے ہی قریب جگہ ملے گی آپ کو آ جائیے کرسی والے بھائی میری آواز اگر سمجھ میں پلیز آ جائیے کم ہیئر انگلش ہمیں بہت زیادہ آتی ہے آ جائیے اتنا انگلش بولیں کہ آپ کو آنا ہی پڑے گا آ جائیے چچا آ جائیے نبی کی سنت ادا کر لیے زمین پہ بیٹھ جائیے سبحان اللہ آ جائیے بہت خوبصورت سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوثِ اعظم بمن بے سر و سامان مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد قاضی امن عرعی غوثِ اعظم زنم دم شیخ احمد رضا خان قطب عالم زنم خدا شاہد ہے وہ بازار لگتا ہے مدینے میں خدا شاہد ہے وہ بازار لگتا ہے مدینے میں دنیا میں نہیں ملتا جو ملتا ہے مدینے میں اور یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جائیں ہم نزا کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی جب رضا خواب گرا سے سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو دل باغ باغ ہوا کہ نہیں ہوا سمجھ میں آیا کہ نہیں مچل کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ اور زور سے بولے یا رسول اللہ مجھے آپ کو سنانا ہے اور آپ حضرات کو سننا ہے لے تو اتنے بڑے بڑے پڑھے لکھے ہیں نا کہ جن کی کوئی مثال ہی نہیں مجھے سنانا آپ کو ہے اور سننا آپ کو ہی ہے میں بولوں گا اور آپ کو بھی بولنا ہے اور انشاءاللہ بولیں گے آپ میں نہیں بلواؤں گا جس پر نبی کا کرم ہوگا وہ خود بخود بولیں گے انشاءاللہ اور نبی کے نام پر نبی کا عاشق نہ بولے ایسا ہوگا ہی نہیں بولیے سبحان اللہ آئیے پورا مجمع جی لگا کر محبت سے درود شریف پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बानिए जलसा जनाब पप्पू खान साहब जो सदर जमात रज़ाए मुस्तफा फाउंडेशन है ना, सुभान अल्लाह। ये जनाब पप्पू खान साहब की जानिब से ये पूरा इंतजाम और इंसराम है। अल्लाह तबारक व तआला उनकी उम्र को सलामत रखे, सुभान अल्लाह। और ये हमारे जो ज़ायरीन जो अच्छा अच्छा माशाल्लाह सुभान अल्लाह, जिस पर खुदा का करम होता है उसका भरम रह जाता है, सुभान अल्लाह। देखिए ये पूरा जलसा और इतने उलमा को दावत देना ये बड़े नसीब की बात है, सुभान अल्लाह। जिस पर नबी का करम होता है उनसे नबी ये काम ले लेते हैं, सुभान अल्लाह। ये जलसे का एहतमाम किया, इतने उलमा को दावत दी और एक ही घर से तीन तीन ऐसे मुकद्दस जगह जिनकी कोई मिसाल नहीं है, सुभान अल्लाह। जहाँ पे रहमत खुदाबंदी की बरसात हम वक्त होते रहती है, ऐसी मुकद्दस की जियारत करके ये लोग अपने वतन की तरफ लौटे हैं। किस हाल में लौटे हैं यही लोग जाने, किस हाल में ये लोग लौटे हैं यही लोग जाने। क्यों आते हो मक्का से ऐ हाजियो, तुमको तो उस दयार में मर जाना चाहिए, तुमको तो उस दयार में मर जाना चाहिए। हजरत ये अपने दिल की जगह पत्थर रह करके मदीना से वापस होते हैं, वरना ऐसी जगह पहुंचने के बाद किसका दिल चाहे कि इस दर को छोड़कर मैं चला जाऊं। मैं इसी मुनासिबत से दो तीन शेर पढ़ रहा हूं और आपका मैं इम्तिहान लेना चाहता हूं। अगर आपने अपनी बेदारी का सबूत पेश कर दिया तो मेरी तकरीर होगी, वरना मैं अपनी जगह ले लूंगा, फिर मेरी दुकान कल कहीं और सज जाएगी। जरा मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह, और मचा के बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। ये आए हैं अपने के लिए, ये शेर है कि काबा मेरे नबी का तैबा, मेरे नबी का। बोलिए सुभान अल्लाह। मेरी आदत है जब तक आप नहीं बोलेंगे तब तक मैं बोल नहीं पाऊंगा, इसलिए बोलते रहिए कि काबा मेरे नबी का तैबा, मेरे नबी का, मेरे नबी का, मेरे नबी का। किसारा जहां है पेश, अरे सदका मेरे नबी का, खुश कर रहा है ना, बाकी बढ़िया बोल रहा है। अब ये देखिए ये लोग देख करके आए हैं, काबा भी देख के आए और मदीना भी देख के आए हैं। अब मैं शेर पेश कर रहा हूँ मोहब्बत के साथ, आप हजरात मुलाहिज़ा फरमाएं कि ईमान की नजर से तैबा मैं जाके देखूं, ईमान की नजर से तैबा मैं जाके देखो के लगता है रश्श के जन्नत, अरे पूछा मेरे नबी का, मेरे नबी का तैबा, जमाना है एक ऐसा गुनहगार इंसान जिसकी उम्र 200 साल हो चुकी, अल्लाह की नाफरमानी में वो अपने वक्त को अपनी उम्र को गुजारता रहा, यहाँ तक कि वक्त अजल आ गया, रूह उसके जिस्म से जुदा हो गई। लोग उनके गुनाहों की नहुसत की वजह से उसके लाशें को उठाकर गंदगी के ढेर पे डाल दिया, लेकिन अल्लाह अल्लाह कौन जाने कौन रब का महबूब होता है, कौन रब का
करीब होता है ये अल्लाह ही जाने। दुनिया जिसे गुनहगार समझ रही थी, जमाना जिसे बड़ा जालिम और जाबिर समझ रहा था, मगर खुदा की निगाह में बड़ा प्यारा था, बड़ा भोला था, अल्लाह का करीब था, अल्लाह का प्यारा था। हजरत मूसा की तरफ वही आई, ऐ मूसा मेरे बंदों ने मेरे प्यारे को गंदगी के फला ढेर पे डाल दिया है, ऐ मूसा उसे नहलाओ, उसे कफन पहनाओ और उसकी नमाज़े जनाज़ा पढ़ो, और ऐ मूसा ऐलान करवा दो जो इनकी नमाज़े जनाज़ा पढ़ेगा अल्लाह उसे भी जन्नत का परवाना अता फरमाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने निदा दी, ऐलान करवा दिया कि जाओ मदीना, जाओ बस्ती में ऐलान कर दो, कबीले में ऐलान कर दो, एक फला शख्स का इंतकाल हो गया है, रब की तरफ से ये हुक्म हो रहा है जो उनकी नमाज जनाजा पढ़ेगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा और अल्लाह उसे जन्नती बना देगा। और कौन ऐसा इंसान हो जिसके दिल में जन्नत पाने की तमन्ना ना हो, जन्नत जाने की ख्वाहिश ना हो। हुजूम का हुजूम चला, काफिले का काफिला चला, भीड़ की भीड़ चली, अल्लाह अल्लाह नमाज जनाजा पढ़ते हैं। अब दिल में एक शौक पैदा होता है कि जिनकी नमाज जनाजा हम पढ़ें तो अल्लाह हमें जन्नत अता करे। जरा उसका चेहरा को देख लें, वो खुदा का कैसा मर्द कलंदर है, खुदा का कैसा प्यारा महबूब बंदा है, खुदा का कैसा दोस्त है, खुदा का कैसा वली है। जरा उसका चेहरा को देख लें कि जिनकी नमाज जनाजा हमने पढ़ी है तो अल्लाह हमें जन्नत का परवाना अता कर देगा। हजरत मोहतरम, जो ही चेहरे से कफन को हटाया गया, लोगों की निगाहें फटी की फटी रह गई। हमारी कौम का जो सबसे बड़ा गुनहगार इंसान था, जो जालिम इंसान था, जो पापी इंसान था, जो अल्लाह का नाफरमान इंसान था, वही इंसान का लाशा है। कहने लगा, ऐ मूसा ये जो 200 साल जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी में गुजारा है, अल्लाह को नाराज किया है, ऐ मूसा इनकी नमाज जनाजा हम पढ़े तो अल्लाह हमें कैसे जन्नत अता करेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बारगाह मौला में अर्ज करते हैं, परवरदिगार आलम जिस बंदे को तूने अपना महबूब बंदा बनाया है, लोग इसकी शिकायत कर रहे हैं कि बड़ा गुनहगार इंसान था, बड़ा जफाकश इंसान था, बड़ा जालिम और जाबिर इंसान था, बड़ा फासिक और फाजिर इंसान था, मौला ये कैसे हो गया? रब की तरफ से निदा आई, ऐ मूसा जो तुम सुन रहे हो वो सही सुन रहे हो, वो सच सुन रहे हो, ऐ मूसा यकीनन ये तुम्हारी कौम का सबसे बड़ा गुनहगार इंसान था, 200 साल जिंदगी इसने अल्लाह की नाफरमानी में गुजारी, यानी मेरी नाफरमानी में गुजारा, मुझे नाराज किया, लेकिन जिंदगी में एक ऐसी नेकी ये जरूर करता था कि जिस नेकी को मैंने पसंद किया और उस नेकी की बदौलत मैंने इसके गुनाहों को माफ फरमा दिया। हजरत मूसा अर्ज करने लगे, ऐ परवरदिगार आलम वो कौन सी नेकी थी, वो कौन सा अमल था कि तूने 200 साल गुनाह को माफ करके इसे जन्नती बना दिया और जो इनकी नमाज जनाजा पढ़े वो भी जन्नती हो जाए। तो निदा आई रब की जानिब से, ऐ मूसा यकीनन ये मेरा बंदा बड़ा गुनहगार था, लेकिन किसके पास तौरात के कुछ औरात थे, और जब उन औरात को खोलता था, जब उन वर्कों को खोलता था, जब उन पन्नों को खोलता था, और जब मेरे नबी का नाम ये देखता था तो मोहब्बत से चूमता भी था, अपनी ज़बान से अदा भी करता था और अपनी आंखों से लगाया भी करता था। इसी मोहब्बत की बरकत से मैंने इसके 200 साल गुनाहों को माफ कर दिया और जो जो नमाज जनाजा पढ़ा मैंने उसे जन्नत का परवाना दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से अजीम मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये मेरे प्यारे भाई, उठते बैठते चलते फिरते अपने नबी का नाम लेते रहो और अपने नबी से मोहब्बत करते रहो, इस नबी से
मोहब्बत कर लिया वो जमाने का इमाम बन गया और मुस्तफा की नजर जिस पे पड़ गई वो यहाँ भी कामयाब हो गया वहाँ भी कामयाब हो गया। मुस्तफा की निगाह जब अबू बकर पे पड़ी तो सबसे अकबर बन गए। मुस्तफा की निगाह जब उस्मान पे पड़ी जो नूरानी बन गए। मुस्तफा की निगाह जब हजरत उमर पे पड़ी अदालत शेषवार बन गए। मुस्तफा की निगाह जब हजरत अली पे पड़ी शेरे खुदा बन गए। मुस्तफा की निगाह जब हजरत बिलाल पर पड़ी तो जमाने के इमाम बन गए। जब मुस्तफा की निगाह हजरत मुहयुद्दीन पे पड़ी तो गौस आजम बन गए। मुस्तफा की निगाह जब मुहयुद्दीन पे पड़ी तो ख्वाजा आजम बन गए। मुस्तफा की निगाह जब निजामुद्दीन पे पड़ी तो महबूब इलाही बन गए। मुस्तफा की निगाह जब हजरत कुतुबुद्दीन पर पड़ी तो बख्तियार काजी बन गए। और मुस्तफा की निगाह जब अहमद रजा पर पड़ी तो आला हजरत बन गए। मुस्तफा की निगाह जब मुस्तफा रजा पर पड़ी तो नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत उर्से अजीम मिल्लत उलमाए किराम नारे तकबीर। कहलने दिया जाए जब नबी की निगाह अख्तर रजा पे पड़ी तो ताजुल शिया मुफ्ती आसिम पर पड़ी तो अजीम मिल्लत और जब नबी पर पड़ी तो ये काबे के साई बन गए और रोजे रसूल के साथ में दुरूद और सलाम भी पड़ गए। निगाहे मुस्तफा जिसके पर जाए उसकी जिंदगी की मेराज हो जाए। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला इनके उम्र को कबूल मकबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला इनके सफर की सोहबतों को कबूल फरमाए। हजरत जलसा सजा है रजा है बसा है इसमें उलमाए किराम को आप हजरत ने दावत दिया है। ये तो ऐसे नहीं हुआ होगा इसीलिए मनी लगा होगा। हजरत का इशारा है कि हजरत बाकी है तो मैं चाहता हूँ कि इस जलसे पर अगर आप हजरत ताउन करेंगे जिस तरीके से इन्होंने आज मक्का और मदीने की ज़ियारत की है इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आप हजरत को भी मदीने का मुसाफिर बना दे आप हजरत को भी काबे का साहिब बना दे। तो है कोई मजमे में ऐसा दीवाना है मुस्तफा जो नबी की मोहब्बत में 1100 रुपए लेकर के हाफिज इमरान साहब के हाफिज रेहान साहब के पास आ जाए सिर्फ 1100 रुपए हुजूर सीधना सरकार गौसे पाक के वसीले और निस्बत से जो इस जलसे को ताउन कर दे। ये उलमाए किराम की महफिल और मजमा है और कबूलियत की घड़ी का भी वक्त करीब से करीब तर हो रहा है। इंशाल्लाह उलमा का दिल अगर खुश हो जाएगा और उनके दिलों से अगर दुआएं निकल गई तो आपके लिए मदीने का सफर बहुत ही आसान हो जाएगा। हजरात जहाँ पैसों से काम नहीं होता वहाँ उलमा की दुआओं से बहुत जल्द काम हो जाया करता है। आप सोचेंगे हमारे पास तो इतना पैसा ही नहीं है कि हम मक्का और मदीना पहुंचे। पैसे से कोई भी नहीं जाता है दिल में जब उनका इश्क होता है तो वो खुद बखुद पहुंच जाया करता है। कोई पूरे मदीने में ऐसा दीवाना है मुस्तफा जो ख्वाजा गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत में सिर्फ 1100 रुपए ऑनलाइन का भी जमाना है सारा सिस्टम सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत फैजाने सुभान अल्लाह। उम्र देती कमाने की नहीं है अल्लाह अकबर मगर जज्बा है इश्क बिलाल सीने में है इश्क सहाबा सीने में है मेरे रसूल का इश्क सीने में मौज मार रहा है। उन्होंने इस जलसे को 1100 रुपए से साउन किया है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला बहुत जल्द उन्हें हज और उमरा की सआदत से मालामाल फरमाए। हमारे चचा इस बुढ़ापे की उम्र में 1100 रुपए दिया है। जवानों आप चैलेंज कर रहे हैं हमारे चचा कि हम इस बुढ़ापे में 1100 रुपया दे रहे हैं तो जवानों आप क्या देख रहे हो
क्या तक रहे हो? मैं चाहता हूँ चाचा के मुकाबले में कोई जवान खड़ा हो जाए और जो इस जज को 1100 रुपए से ताउन कर दे। है कोई पूरे मजमे में ऐसा नौजवान जो चाचा के चैलेंज को कबूल करने के लिए खड़ा हो जाए और हाफिज रेहान साहब के पास आ जाए कि हजरत जहाँ हमारे चाचा ने दिया है वह हम भी 1100 रुपया ताउन करके, हम भी चाहते हैं कि आप हजरत की दुआएं लेकर हम सब मदीने का राही और मुसाफिर बन जाएं। कोई नहीं है इस मजमे में, कोई नहीं है इस मजमे में। बड़े अफसोस की बात है मेरे प्यारे इस्लामी भाई, सब कुछ यही धरा का धरा रह जाएगा। और जिसको रसूलुल्लाह से इश्क और जिस पर नबी की नजर हो गई, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे सुभान अल्लाह। हमारे मोहतरम जनाब मोहम्मद सलीम अहमद साहब जिन्होंने चचा की मोहब्बत को कबूल किया, सुभान अल्लाह, 1100 रुपए इस जलसे को ताउन किया है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला इन उलमाए किराम के सदका वसीले से अल्लाह तबारक व तआला हमारे भाई जनाब मोहम्मद सलीम साहब को हज और उमरा की नेमत से मालामाल फरमाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दो हो गए हैं। हजरात मजमा नहीं है इतना कि मैं आप हजरात के सामने कुछ देर रहकर चंदा करूं, लेकिन आप हजरात से जितना बड़े जैसा बने आप हजरात हजरत के रुमाल में लाकर के डाल दीजिए 100, 500, 1000, 200, यकीनन ये कबूलियत की घड़ी का वक्त करीब से करीब कर हुआ जा रहा है। आप 1 रुपया देंगे तो नबी की निगाह अगर हो गई और आपने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को खुश कर दिया तो इंशाल्लाह आपके लिए काबतुल्लाह का सफर बहुत आसान हो जाएगा। आ जाइए आप 100 रुपए की बात आ जाएगी। हमारी मत कटवाइएगा क्या? अपनी तो कटवाई रहे, हमारी मत कटवाइए। आ जाइए 100, 50, 500 लेकर के आ जाइए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत सुभान अल्लाह। ये लोग कह रहे हैं कि हजरत हमारी कट जाए कोई बात नहीं, आपकी कटने नहीं देंगे। सुभान अल्लाह, हमारे एक मोहतरम 100 रुपया और लेके आ गए। सुभान अल्लाह, चाचा जिन्होंने ऐलान किया था लाके दे दिए हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी उम्र में बेपना बरकतें अता फरमाए। आइए 100, 50, मेरी माँ बहने आपसे भी गुजारिश है, आपको भी मदीना जाने की तमन्ना है, काबतुल्लाह की जियारत की तमन्ना आपके दिलों में भी है, बच्चा उधर जाएगा क्योंकि हमारी खवातीन यहाँ नहीं आ सकती है, जो होशमंद बच्चा हो रुमाल लेकर उधर भेज दीजिए ताकि हमारी माँ बहनों से भी आ जाए, उनके दिल की ख्वाहिशें दिल में ही ना रह जाए, पहुंच जाइए, उन्हें भी है नेकियों की जरूरत है अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए आप हजरात हमारी माँ बहनों के दरमियान पहुंचे। हमारे नौजवान सुभान अल्लाह जिन्होंने तकरीबन सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, इस्तिक़बाल ज़ाहिर ने हरमैन शरीफ़ैन, फैज़ाने हुज़ूर अज़ीमे मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये बच्चा रुमाल लेकर के जा रहे हैं, हमारी माँ बहनों से गुजारिश है कि आप भी उसमें डाल दें ताकि आपकी भी दुआ कबूल हो जाए और जो आपके दिल में तमन्ना रखी है परवरदिगार आलम इस जलसा की बरकत से आपकी तमन्नाओं को, आपकी आरज़ुओं को, आपकी ख्वाहिशात को अल्लाह तबारक व तआला कबूल मकबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आप को भी काबा और मदीना की जियारत से अल्लाह तबारक व तआला सरफराजी अता फरमाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। काफी देर से आप हजरात उलमाए किराम के तकारीर और शोराए इज़ाम की नातों को आप हजरात अपने दिल में उनको जगह दी है। अल्हम्दुलिल्लाह अब आखिरी कड़ी हजरत अल्लामा व मौलाना फरोग अहमद साहब तरीकी मस्जिद शैशान बाड़े हिंडा से तशरीफ लाए हैं। बड़ी नसीहत अंगेज गुफ्तगू होती है हजरत की, इंशाल्लाह अगर आपने दिल के कानों से समाअत की आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अब हजरत का खिताब इंशाल्लाह होगा, आप हजरत जम जम करके तशरीफ रखें और हजरत के पुरमक खिताब को समाअत करें। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।